हेलो किशन भैया, देखिए आज दिसंबर महीने का 28 तारीख है। आज का डेट में आपको दिखा रहा है ये रेड डायमंड गुआवा, जो एक्सपेंसिव वाला गुआवा के अंदर एक पड़ता है, बहुत फेमस है। देखिए इतना छोटा छोटा पेड़ में भी अभी फ्लावर आ रहे हैं, कितना तेजी क्वालिटी देखिए। और फिर